नमस्कार दोस्तों, आप सभी का यह कैसे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो कोई मोबाइल टिप्स से रिलेटेड वीडियो नहीं है। मैं वीडियो एडिटिंग और गेमिंग से रिलेटेड पीसी बिल्ड कराया हूं और इसमें कौन कौन से कंपोनेंट यूज हुए हैं और यह पीसी सेटअप कैसा है, यह जानने के लिए वीडियो को देखते रहिए। और लास्ट में एक सरप्राइज भी है। दोस्तों, आप लोगों का मेरा पीसी सेटअप कैसा लगा कमेंट करके जो बताएं। आप लोग भी ऐसा पीसी लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी कंपोनेंट के लिंक मिल जाएंगे, वहां से बाई कर सकते हैं। और दोस्तों, क्या मुझे फेस रिवील करना चाहिए वह भी बताएं। जैसे आप लोगों की प्रतिक्रिया होगी उस हिसाब से मैं फेस रिवील करूँगा। दोस्तों, यह मेरी जानकारी आपको कैसी लगी लाइक कमेंट करके जो बताइए। दोस्तों, अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई दूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।